हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, इनके सामने सैमसंग की फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन है। उसमें क्या है, बहुत ज़्यादा साउंड हो रहा था, बहुत ज़्यादा आवाज़ हो रही थी। तो अगर साउंड बहुत ज़्यादा होता है तो आप उसको कैसे स्टेप बाय स्टेप चेक कर सकते हैं, वो सारे रीज़न मैं आपको बताऊंगा। इसमें जो दिक्कत है वो भी आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले आपको चेक करना है ये जो सॉकर होते हैं नीचे, तो इसके क्या है, अगर ग्रीसिंग ख़त्म हो जाती है, ग्रीस ख़त्म हो जाता है तो आप क्या करें, उस ग्रीस को इसमें लगा दें, या फिर ये सॉकर ख़राब हो जाते हैं तो आप इनको रिप्लेस भी कर सकते हैं। तो आप क्या करें, इनको चेंज भी कर सकते हैं। किसी में 2 होते हैं, किसी में 3 होते हैं, किसी में 4 होते हैं। तो हर एक कंपनी का अलग सीन है। तो इसमें फ़िलहाल 2 हैं, तो इन दोनों सॉकर को देख लीजिए। इसके बाद कि देखना आपको जहाँ मशीन रखी है वो फर्स्ट लेवल में होना चाहिए, अप डाउन नहीं होना चाहिए, वरना बहुत ज़्यादा साउंड होगा। तो ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पे क्या है, ये अगर नट लूज़ होते हैं तब दिक्कत आती है। और उसके बाद देखना है सामने का जो बेट होता है, आप जब बेट लगाते हैं तो यहाँ पे क्या होता है, ये बेट जो होता है अगर क्रैक हो जाता है या फिर जो बेट है टूट जाता है तब भी ये दिक्कत होती है। जो सामने बेट लगता है इस तरीके से, चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अगर ये बेट क्रैक हो जाता है या फिर बेट एक साइड का हट जाता है तब ये दिक्कत आती है कि मशीन आपकी बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन करेगी, बहुत ज़्यादा वाइब्रेट होगी और बहुत ज़्यादा साउंड होगा। तो यहाँ पे इस बेट को आपको देख लेना है कि बेट आपका एकदम प्रॉपर तरीके से होना चाहिए। बेट अगर टूट जाता है तब ये दिक्कत आती है साउंड की। उसके बाद ये स्प्रिंग होते हैं जो इस पर अपना ड्रम रुका होता है, जो मशीन का जो ड्रम होता है वो रुका होता है। तो अगर ये काफ़ी टाइम के बाद गल जाते हैं तो इनको आप रिप्लेस कर दें। यहाँ से क्या होता है, बेड जो होता है नहीं रोक पाते हैं तब दिक्कत आती है। तो इसके बाद ये वाला जो बेड रखा होता है इसको अगर क्रैक हो जाता है तो आप इसको भी देख लें, अगर ये क्रैक हो जाएगा क्योंकि ये बैलेंसिंग के लिए। तो इन सारी चीज़ को आपको देख लेना है कि स्प्रिंग अगर पिघल जाते हैं तो उनको आप देख लें। उसके बाद ड्रम की जो देख लें आप, उसको घुमा के कि पिले तो नहीं है ड्रम में, तब भी वहाँ पे बहुत ज़्यादा साउंड करेगा, वाइब्रेशन करेगा। तो बेड वगैरह है वो भी देख लें, ड्रम भी देख लें, स्प्रिंग भी देख लें। ये सारी चीज़ आपको स्टेप बाय स्टेप चेक करना है कि यहाँ पर जो है अगर वाइब्रेशन करता है तब ये दिक्कत हो सकती है। उसके बाद आपको देखना है कि पुली क्या होता है। अच्छा, पुली में जो नट लगा होता है उस नट को भी देख लेना। अगर नट लूज़ होता है तब भी साउंड करता है तो आप पुली का नट देख लें, या फिर पुली में पिले आ जाती है तब भी ये दिक्कत आती है। अगर मोटर में आपकी कोई दिक्कत होगी तो मोटर भी बहुत ज़्यादा साउंड करती है, तो मोटर को भी चेक कर लें। फिलहाल यहाँ पे जो पुली है, पुली को आपको अच्छे से देख लेना है कि पुली में क्या होता है, पिले नहीं होना चाहिए। और मोटर जो है, मोटर भी चेक कर लेना है जब मशीन ऑन करेंगे तब। तो फिलहाल यहाँ पर जो है इसकी मोटर भी ठीक है। मैंने आपको रीज़न बताया जो रीज़न होते हैं साउंड के। उसके बाद बेल्ट देखना है। अगर बेल्ट में की जो ग्रिप होती है वो, अगर ये आप देख रहे हो जो ग्रिप होती है, अगर ये ग्रिप ख़त्म हो जाती है, स्लिप हो जाती है बेल्ट, तब क्या होता है, तब भी दिक्कत होती है कि आपकी मशीन ठीक से नहीं चल पाती है। और ये जो बेल्ट होती है बार बार स्लिप हो जाती है, या फिर इसमें पुली में बेल्ट लगी होती है, पॉचेस नहीं लगी होती, तब ये दिक्कत आती है। आप देख रहे हैं यहाँ पे जो दिक्कत थी, हमने वायरिंग चेंज की थी, इसमें क्या है, लीक हो गया था पानी, ये आप देख रहे हैं। तो इस तरीके से ये ड्रम टूट गया है, क्रैक हो गया है, इसी वजह से उसमें पानी गया है। तो इसको कैसे रोकेंगे, हमने क्या है, इसमें सील लगाई, उसके ऊपर से हमने बॉन्ड लगाया। उसके बाद हमने इसे तकरीबन 3-4 घंटे तक इसको ऊपर धूप में रख देना। उसके बाद जो दिक्कत है वो दूर हो जाएगी। तो फिलहाल यहाँ पे क्या है, इसमें पानी गया था वायरिंग में, इसी वजह बहुत ज़्यादा साउंड कर रही थी ये मशीन। दोनों आप बेयरिंग चेक कर लें, अगर एक भी बेयरिंग ख़राब होगा तब भी आपकी मशीन बहुत ज़्यादा साउंड करेगी। तो आप बेयरिंग को ध्यान से देख लें कि जो बेयरिंग है वो एकदम अच्छे से मूव करना चाहिए। ऐसा नहीं कि वो जब आप उंगली से घुमाएंगे उसको देख लें कि बेयरिंग जो है आपका एकदम ठीक से होना चाहिए। अगर बेयरिंग में जो है अच्छे से मूव नहीं करेगा तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा साउंड करेगा। या बेयरिंग ख़राब हो जाते हैं, बेयरिंग में बहुत ज़्यादा पानी चला गया या फिर बेयरिंग में पानी नहीं गया, अगर वैसे ख़राब हो जाते हैं तब भी ये दिक्कत आती है कि बेयरिंग आप उसको घुमा के देख लें। अगर बेयरिंग आपका ठीक होगा तो अच्छे से मूव करेगा, अगर वो अच्छे से नहीं घूमता है तो आपका बेयरिंग जो है वो ख़राब हो गया, तो आप बेयरिंग को रिप्लेस कर दें। और जब बेयरिंग ख़राब होता है उसमें बहुत ज़्यादा साउंड होता है, मतलब अनलिमिटेड साउंड होता है। समझे आप, जैसे कि हेलीकॉप्टर चला दिया आपने, तो इस तरीके से वहाँ के साउंड होता है जब स्पिन मोड पे होती है तब। वॉश पे भी करती है आवाज़ जब आपका बेयरिंग ख़राब होता है तब। तो बेयरिंग को आपको बहुत अच्छे से देख लेना है, दोनों बेयरिंग ही देख लेना है। और बाकी मैंने इसमें जो है सील लगा दी है, और सील लगा के ऊपर से बॉन्ड लगा दिया है जिससे कि वहाँ पे पानी अंदर नहीं जाए। तो इस तरीके से आप चेक कर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप। अगर ड्रम का स्पाइडर टूट जाता है तो आप देख रहे हैं जैसे कि आपके सामने ये जो स्पाइडर है वो टूट गया है, तब भी आपकी मशीन जो है बहुत ज़्यादा साउंड करेगी और वो अच्छे से नहीं चल पाती, मतलब उसका ड्रम जो है वो नहीं घूम पाता है, चाहे आप स्पिन करें या फिर आप बॉस करें। तो वहाँ पे क्या होता है, जब स्पाइडर टूट जाता है तब भी बहुत ज़्यादा साउंड होता है, मशीन में बहुत ज़्यादा आवाज़ करती है। तो आप वो क्लियर कर सकते हैं कि आपकी जो पुली है, पुली का नट ओपन करेंगे, उसके बाद जो दिक्कत है सारी मशीन ओपन करके उसके बाद आपको नज़र आ जाएगा। या फिर आप ड्रम जो है हाथ से भी अगर घुमाएंगे फिर भी वहाँ पे बहुत ज़्यादा साउंड करेगा, तो आप इससे भी क्लियर कर सकते हैं कि इसका स्पाइडर जो है वो टूट गया है, तो हम उससे क्लियर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये इन्फॉर्मेशन कैसी लगी, अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर न्यूज़ के चैनल को सब्सक्राइब कर दो। थैंक यू फॉर वॉचिंग।